रात के 11 बज चुके हैं और मैं सोच रहा था कि थोड़ा सा बाहर टहलकर थोड़ा सा वीडियो बनाता हूं, क्योंकि रात का कुछ अकेले में मज़ा ही अलग है। ये रोड दिन में तो कुछ अलग लगती है, लेकिन रात में कुछ अलग ही लग रही है। वैसे मुझे कभी डर नहीं लगा, लेकिन रात में कुछ अलग ही फीलिंग दे रही है। पीछे लगता है कोई हवा थी, इसलिए वो हवा का झोंका था, या फिर कोई दोस्त होगा जो प्रैंक करना चाहता है मेरे साथ। कौन है वहां पर? जो भी है तो सामने आए ना। ये जगह मुझे दिन में कभी डरावनी नहीं लगी, लेकिन आज कुछ अजीब मुझे लग रही। आज कुछ अलग ही वाइब दे रही है। कौन है यहाँ पर यार? कोई दिख भी नहीं रहा। भाई ये ट्राइपॉड तो मैंने खेत में रखा था यार। ये यहाँ कैसे आ गया? ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। मेरे कानों में अभी वही आवाज़ आ रही है। ये वीडियो यहीं ख़त्म होती है। अगली वीडियो में देखता हूँ कब बनाता हूँ, ठीक है।